बैठेगा ना, बैठेगा वो। तू भी ऐसा चिल्लाओ। उसके हाथ कितना मोटा है। बस करो। फोनियों से ये लोग उसको मौका दिया गया था। शेर खान, शेर खान। चिल्ला चिल्ला के जगा दिए पेड़ पे चढ़ेगा और पेड़ के ऊपर से दीवार पे चढ़ के आएगा, फिर इधर कूदेगा। ये पेड़ पे नहीं चढ़ता, तेंदुआ चढ़ता है। कोशिश कर रहा है चढ़ने। ये नहीं चढ़ता। आगे आगे अरे अर्जित स्वास्थ्य नीचे रहे, चले ऊपर कोई नहीं चढ़ेगा। भागा 2-2 3-3 आ गए। भैया आवाज से तो खींचेगा और थोड़ा और तेज, और तेज लगा देंगे। पापा आ गया, शक्ल तो दिखा दे अपनी एक बार। अरे मैंने पकड़ा ऊपर बैठेंगे। पानी ललकार का जवाब दे रहा है वो, तुम चारों को ढूंढ रहे। चलो क्यों ये 4 काफी एक शेर को मारने के लिए। सब लोग कहते हैं रवि गिर गया क्या पिछड़े में? रवि पिछड़े में गिर गया। ओ रवि, पूरा चक्कर लगा के गया है। अब देखो इसको जीवन सीधा पिछवाड़ा फ्लायन। मांस लटका पड़ा उसका नीचे। गजब चिड़िया।